जय हिंद दोस्तों। आज का कुछ वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट होगा, ये सभी के लिए इम्पोर्टेंट होगा। तो इसमें कुछ कुछ ऐसे जानकारियां हैं जो कि आपको थोड़ा सा सीखना चाहिए, और वीडियो को अंतिम तक देखिए ताकि उसका डिस्क्रिप्शन और उसका जो मतलब आपको अंतिम तक बताया गया यदि अच्छा लगे तो अंतिम तक देखिए। यदि जरूरत की चीजें हैं तो आप एक दूसरे तक शेयर कर सकते हैं। यदि और चैनल पे यदि नए हैं तो शायद लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। आज का इसका जो वीडियो रहेगा मेरा, लगभग आपको इस तरीके का प्रोजेक्ट बताएंगे। आप सासाराम में पहली देख बार सकते आपके हैं बच्चों के उज्जवल भविष्य ये के मेरा लिए एवं एनिमेटेड आपके वीडियो बच्चे है को सिखाने के लिए जो कि हमेशा तत्पर बिगत फ्री ऑफ क्लासेस कॉस्ट सासाराम विदाउट स्मार्ट बोर्ड के वाटरमार्क। साथ सीबीएसई ऐसे एवं तो बिहार हजारों बोर्ड के सॉफ्टवेयर हैं संपूर्ण आपके विषयों पास, की तैयारी लेकिन बेहतर उसमें तरीका के वाटरमार्क साथ शो कर कराई देता है। जाती है। अतः आप एक बार लेकिन ये डेमो जो पाए वीडियो अभी देखने आपको के लिए अपने बताएंगे बच्चों को कैसे जरूर बनाना है, भेजें। ये लिखावट जो कैसे Hey लिखा guys, गया है, मेरी वासीम खालिद और मतलब आप इसमें देख रहे आपको हैं बिना वीडियो। वाटरमार्क के कैसे इस तरीके के वीडियो बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि गूगल की मतलब या फिर कोई वेब ब्राउजर यूज करिए और साइट सर्च कीजिए। आप इसमें गूगल सॉरी एडोब एक्सप्रेस, एडोब एक्सप्रेस जैसे ही एडोब एक्सप्रेस सर्च कीजिएगा, ऊपर वाला साइट देखिएगा adobe.com जो है लिखा, इस पर क्लिक करेंगे। इस वाले साइट पे जाने के बाद आपको इसी तरह का पेज खुलेगा, ठीक है। और आप ध्यान से इसमें देख सकते हैं लिखा हुआ गेट एडोब एक्सप्रेस फ्री, इस पर क्लिक करिए। इसमें आपको क्या करना होगा, इसे देखिए, इसमें बहुत सारा काम है। आप अपने हिसाब से इसको ध्यान थोड़ा सा देखिएगा तो कुछ सीखिएगा, लेकिन अभी हम आपको बताएंगे जो कि आपको वीडियो में दिखाए। पहले आपको वीडियो में जो दिखाए हैं उस तरीका को उसको बता देंगे, इसके बाद अंतिम में या फिर कभी अगले वीडियो में आपको इस वेबसाइट्स के बारे में कुछ कुछ और जानकारी आपको हम शेयर करेंगे, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं कि बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं, इमेज को रिसाइज कर सकते हैं, आप एनिमेटेड ऑडियो बना सकते हैं जो कि अभी हम बनाएंगे। आपको जीआईएफ भी कन्वर्ट करना है तो कर सकते हैं, MP4 में कन्वर्ट कर सकते हैं, वीडियो को का साइज कम कर सकते हैं। यही नहीं, आप चाहें तो यहाँ से फ्लायर बना सकते हैं, टिकटॉक वीडियो बना सकते हैं, लोगो बना सकते हैं, आप फेसबुक का कोई पोस्ट तैयार कर सकते हैं। इस तरीके से बहुत कम समय में, और काम को आप तेजी से करना चाहते हैं तो आपको शायद इस वेबसाइट का मदद लेना चाहिए। इसके लिए आपको कोई भी पैसे नहीं देने की जरूरत है, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है। सबसे पहले इस अकाउंट मतलब इस साइट पर अपना अकाउंट लॉगिन कर लीजिएगा, और यदि आप अपना रियल ईमेल आईडी यूज नहीं करना चाहते हैं तो एक अलग से आप इसमें सर्च कर लीजिए टेम्प मेल, टेम्प मेल सर्च कीजिएगा। यहाँ से आपको एक टेम्पोररी ईमेल आईडी मिल जाता है। यहाँ से आप देखिए लोडिंग अभी हो रहा है मेरा। आप इस ईमेल आईडी का भी उपयोग करके कॉपी कर लीजिए, इसके बाद उसमें ईमेल आईडी जहाँ पूछेगा डाल दीजिएगा, जो भी मैसेज वगैरह देगा इसी आईडी पर देगा। अब आप यहाँ से सब्जेक्ट वगैरह जो भी इनबॉक्स में आपको यहाँ पर मैसेज प्राप्त हो जाएगा, तो यहाँ से भी सारा काम कर सकते हैं। जरूरी नहीं कि आप अपना ओरिजिनल ईमेल आईडी ही डालें, ठीक है। तो चलिए देखते हैं वीडियो पे कैसे है। तो हमें जो अभी जिस तरीके का आपको वीडियो दिखाए हैं उस तरीके का वीडियो के लिए आपको यहाँ से एनिमेट फ्रॉम ऑडियो पे क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ से क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको इसमें दो चीजों की जरूरत पड़ेगी। पहले तो आपके साउंड की जरूरत होगी। यदि आप अपना साउंड नहीं देना चाहते हैं, आप यहाँ से रिकॉर्ड पे क्लिक करिएगा तो यहाँ से भी साउंड आप ले सकते हैं। रिकॉर्ड पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक। आप इस रिकॉर्ड पे क्लिक करिएगा तो आप अपना जो भी आवाज रिकॉर्ड करना है रिकॉर्ड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर आपको बता रहा है कि 2 मिनट एंड 1 GB मैक्सिमम पर अपलोड, यानी कि आप 2 मिनट से लेकर के लंबे इससे भी वीडियो बनाने हो तो बना सकते हैं। हालांकि इसमें हम अपने आवाज को इंसर्ट ना करके हम गूगल से कुछ आवाज ले लेते हैं। उसके लिए आपको थोड़ा सा मेहनत और करना पड़ेगा। आपको इसमें सर्च करना होगा टेक्स्ट टू वॉइस, टेक्स्ट टू वॉइस। यहाँ पर आप देखिए ये वाला जो साइट है ना, narakit.com, ये वाला साइट बढ़िया है, इस पर क्लिक करिए और आप नीचे जाइए। यहाँ पर देखिए पूछ रहा है कि वॉइस किसका चाहिए,
आपको जिसका साउंड चाहिए आप इसमें से किसी का साउंड ले लीजिए। साउंड का फॉर्मेट क्या होना चाहिए, M4A चाहिए। अब आप यहाँ पर जो भी अपना स्क्रिप्ट देना चाहते हैं आप अपना स्क्रिप्ट दे सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि हमको लिखना होगा ड्रीम कंप्यूटर सेंटर में आपका स्वागत है। ठीक, इंटर कर दिया। हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि हमारे यहाँ कंप्यूटर के सभी महत्वपूर्ण कोर्स की तैयारी अनुभवी शिक्षकों द्वारा कराई जाती है। इसके अलावा जो भी आप इसमें और भी लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ से आपको क्या करना होगा, क्रिएट ऑडियो पे आपको क्लिक कर देना होगा। थोड़ा सा टाइम लेगा ये, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका ऑडियो क्रिएट होना शुरू हो गया है। बस ये डिपेंड करता है आपके इंटरनेट स्पीड के ऊपर। और आप यहाँ से देख सकते हैं मेरा ऑडियो बन के तैयार है। ड्रीम कंप्यूटर सेंटर में आपका स्वागत है। हमारे यहाँ ये रहा कंप्यूटर मेरा के ऑडियो, सभी और हम यहाँ से महत्वपूर्ण इसको क्या कोर्स कर की सकते हैं, तैयारी डाउनलोड अनुभवी कर शिक्षक द्वारा कराई जाती है। डाउनलोड कर लिए। देखिए ड्रीम कंप्यूटर सेंटर के नाम से ऑलरेडी ये फाइल मेरा डाउनलोड हो चुका। अब आ जाइए फिर से वही साइट एडोब एक्सप्रेस वाला पे, और यहाँ पर देखिए कह रहा है कि रिकॉर्ड योर कैरेक्टर डायलॉग और ब्राउज। यदि आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करिएगा तो आप अपना आवाज रिकॉर्ड कर सकते हैं। और इनहेंस स्पीच पे क्लिक कर दीजिएगा तो इससे बैकग्राउंड म्यूजिक थोड़ा सा जो नॉइज होता है और नॉइज क्लियरिटी अच्छा आएगा। वो मतलब बैकग्राउंड म्यूजिक नहीं आने देगा, यानी कि सिर्फ आपके आवाज को ही आने देगा वो। ऐसे हालांकि हम ब्राउज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से मेरा साउंड अपलोड का ऑप्शन आएगा। सो ऑल फाइल पे क्लिक करेंगे और अभी जो फाइल डाउनलोड की वो डाउनलोड में गया होगा ड्रीम कंप्यूटर सेंटर के नाम से, और यहाँ से इसको ओपन कर दिए। यहाँ से अपलोडिंग हो रहा है। थोड़ा सा टाइम लगता है, वो सब कुछ मेंटेन करेगा वो। इसके बाद आपको क्या करना होगा कि यदि आप कैरेक्टर बदलना चाहते हैं, बैकग्राउंड बदलना चाहते हैं तो भी आप बदल सकते हैं। उसको भी आपको करके दिखा दे रहे हैं। अभी इसको अपलोड होने दीजिए साउंड को। जैसे देखिए साउंड अपलोड हो चुका है। ठीक, चाहें तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, हालांकि हमें डाउनलोड अभी नहीं करना है। थोड़ा सा यहाँ से बैक ले लेते हैं। यहाँ से बैक चलते हैं। इसमें आपको करना क्या होगा, देखिए ध्यान से। ये तो मेरा साउंड ऑलरेडी ले चुका है। आप यहाँ से कैरेक्टर सेलेक्ट करना है। इसमें आपको जो भी कैरेक्टर अच्छा लगे, ठीक है, आपको देखिए इसमें बहुत सारे कैरेक्टर दिए हुए हैं। आपको इसमें जो भी कैरेक्टर अच्छा लगे आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। तो इसमें से आप अपना कैरेक्टर सेलेक्ट कर सकते हैं आप अपने हिसाब से। इतने सारे इसमें कैरेक्टर दे रखे हैं इन्होंने ऑलरेडी। इसमें से जो आपको कैरेक्टर चाहिए आप उस कैरेक्टर को यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे हम इसमें से कैरेक्टर को सेलेक्ट कर लेते हैं। यदि वहां पर हम साउंड इसको सेलेक्ट कर ले रहे हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर कैरेक्टर आ गया। छोटा बड़ा करना है तो आप यहाँ से छोटा बड़ा कर सकते हैं, हालांकि अच्छा है, कोई ज्यादा छोटा करने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद आपको क्या करना होगा कि आप बैकग्राउंड चेंज करना हो तो बैकग्राउंड पे जाइए, और इसमें से आपको जो भी बैकग्राउंड चाहिए, यदि आप खुद से बैकग्राउंड देना चाहते हैं तो यहाँ पर अपलोड इमेज का ऑप्शन दिया हुआ है, आप यहाँ से भी अपना बैकग्राउंड दे सकते हैं। अपलोड इमेज पे जाइए और आपको देखिए ऊपर में शो ऑल फाइल आ गया, इस पर क्लिक कीजिए और आपको जहां से बैकग्राउंड देना है इसको देना चाहते हैं। आप देख सकते हैं बैकग्राउंड इमेज दे दिए हम लोग, लेकिन
इससे बेहतर लगता है कि इसमें सब कोई बैकग्राउंड दे लीजिए, क्योंकि वो इसमें देखिए अच्छा अच्छा बैकग्राउंड दे रखा है इन्होंने। आप इसमें से कोई बैकग्राउंड ले लीजिए, थोड़ा सा क्लीन दिखेगा और अच्छा लगता है इसमें से। आप इसमें का कोई भी वेबसाइट ले लिए, बैकग्राउंड ले लिए, साइज में जाइए और यहाँ से साइज आप जैसा आपको वीडियो का साइज चाहिए आप उसमें से साइज ले लीजिए। ठीक, हालांकि स्टोरी या रील के लिए ले सकते हैं हम लोग। और फिर क्या करना होगा आपको देखने के लिए, यहाँ से प्रीव्यू पे क्लिक करना होगा। आप देख सकते हैं यहाँ से आपका सबमिटिंग हो रहा है। थोड़ा सा टाइम लगेगा, वो इंटरनेट स्पीड पे डिपेंड करता है। इस वाले साइट्स पे बहुत तरह के काम दे रखे हैं इन्होंने। आप यदि चाहें तो आप एक एक करके भी सीख सकते हैं, उसमें बहुत सारा वर्क दिया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि फ्री ऑफ कॉस्ट, विदाउट वाटरमार्क, बिना वाटरमार्क के आपको दे रखा है। बाकी अन्य वेबसाइट हैं जो कि वाटरमार्क प्रोवाइड कर देते हैं, आपका वीडियो बनेगा लेकिन उसमें वाटरमार्क आ जाता है। लेकिन इस साइट की खासियत है कि इसमें वाटरमार्क नहीं आएगा। आप देख सकते हैं आपका ये वीडियो बन करके तैयार हो गया। आप जैसा डेटा दीजिएगा उस तरीके का ये वीडियो बना करके दे देगा ये। ठीक, अब यहाँ से अपलोडिंग हो रहा है। अपलोडिंग यदि यहाँ से सबमिट होता है तो यहाँ से हम इसको वीडियो को डाउनलोड कर लेंगे। ये थोड़ा सा इंटरनेट स्पीड डिपेंडेंट करता है। आप देख सकते हैं यदि आपको एडिट करना होगा तो आप इसको ओपन इन एडिटर भी कर सकते हैं। अदरवाइज आप पेजेस से डाउनलोड करना है तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसको यहाँ से ओपन इन एडिटर कर लीजिए। थोड़ा सा इसमें कुछ और एडिट करना है तो आप एडिट कर सकते हैं, जैसा कि हम आपको बताए थे नाम लिखना होगा। तो नाम लिखने के लिए आपको फिर से वही प्रोसेस करना पड़ेगा, टेक्स्ट वाला फॉर्मेट। आप यहाँ से टेक्स्ट पे क्लिक करिए, टेक्स्ट पर, और इसमें से जब आपको जो स्टाइल चाहिए आप उस स्टाइल को ले लीजिए। इसमें ऑलरेडी इतना सारा स्टाइल दिया हुआ है। आपको जो स्टोरी अच्छा लगे, मतलब जो लिखावट इसमें अच्छा लगे, इफेक्ट के साथ आप क्लिक करिए। इसमें आप देख सकते हैं कि बहुत सारे इफेक्ट पड़े हुए हैं। अब इसमें जो देखिए इस पर टोपी लगा हुआ है, इसका मतलब ये प्रीमियम वर्जन में आएगा। बट इसमें से आपको जो लेना होगा आप इसमें क्लिक कर लीजिए। जैसे मान लीजिए कि हमको इस तरीके का कोई फॉन्ट चाहिए, लाइक एज इस तरीके का, आप उस पर क्लिक करिए और डायरेक्टली यहाँ पर देखिए फ्लावर लिखा हुआ है। आप फ्लावर को क्या करिए कि डबल क्लिक करिए और इस फ्लावर को आप एडिट कर दीजिए। जैसे आपको लिखना है तो लिख सकते हैं। थोड़ा सा वीडियो को अच्छा, इसमें से ड्रीम लिखना है हमको। हिंदी फॉन्ट लिया है, इसको वैसे ऐसा लिख रहा है, इंग्लिश फॉन्ट कर दे रहा है। ड्रीम कंप्यूटर, बस एक लाइन और लिख दे रहा है ऐसा का। तो आप इस तरीका से आप अपने लिए भी फॉर्मेट तैयार कर सकते हैं। जिसको जहां रखना हो आप इसको रख दीजिए। आप देख पाएंगे कि आपका फॉन्ट जो है चेंज हो रहा है थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे। और बस यदि आपको लगता है कि नहीं मेरा हो गया, वीडियो बन गया, तो आप यहाँ से सबमिट कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें बहुत सारे काम दिए हुए हैं, लेकिन वीडियो लंबा ना हो उसका ध्यान में रखते हुए आपको यहाँ से प्ले करके ड्रीम दिखा दे रहे कंप्यूटर हैं। सेंटर में आपका स्वागत इसी है। तरह से हमारे इसका यहाँ आवाज आएगा। कंप्यूटर के सभी महत्वपूर्ण कोर्से की तैयारी अनुभवी शिक्षक द्वारा और कराई यदि आप जाती है। बनाना मतलब सबमिट कर लिए तो आप यहाँ से इसको क्या कर दीजिए, बस डाउनलोड कर लीजिए। और डाउनलोड देखिए आप यहाँ से पूछ रहा है इसका रेजोल्यूशन वगैरह, बस डाउनलोड पे क्लिक कर दीजिए। 0% हुआ है, थोड़ा सा टाइम लगेगा। इसके बाद आपका फाइल जो है क्या हो गया, डाउनलोड हो गया। आप इसमें देख सकते हैं कि जैसा हम आपको बताए थे कि बिना वाटर मार्क के आता है, वैसा ही ये वीडियो आया भी होगा बिना वाटर मार्क के। बस 20% हो गया, थोड़ा सा देर और वेट करेंगे। 100% हुआ गया।
और आप देख सकते हैं डाउनलोड वाले फाइल में क्या हो गया है, डबल क्लिक करिए और आप देख लीजिए आपको इसमें कोई वाटर ड्रीम मार्क नहीं। कंप्यूटर सेंटर में आपका स्वागत है। एकदम हमारे फिनिशिंग यहाँ वीडियो कंप्यूटर के सभी जैसा आप लिखे थे महत्वपूर्ण ड्रीम कोर्से की कंप्यूटर तैयारी सासाराम अनुभवी शिक्षक द्वारा दिख कराई भी रहा है, जाती थोड़ा है। सा बैकग्राउंड होने की वजह से उसमें पता नहीं चल रहा है, बट लिखा गया है और जितना आप दिए थे कॉन्सेप्ट उतना ये कॉन्सेप्ट बोल चुकी। आप देख सकते हैं इसमें कहीं वाटर मार्क नहीं आया है। बस तब तक के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे इसी तरह की जानकारी के साथ अगले वीडियो में। तब तक आप अपना ख्याल रखें, अपने परिवार का ख्याल रखें। तब तक के लिए जय हिंद। स्वस्थ रहें, मस्त रहें।